क्वालिटी, एडजेक्टिव ऑफ नंबर, क्वांटिटी, पोजेसिव एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव एंड इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव. ओके, सो वी हैव डन ऑल दीज टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव्स. सो लेट मी जस्ट रिकॉल इट. क्वालिटी, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी टेल्स अस कि क्वालिटी क्या है, किसी जो नाउन है हमारा सेंटेंस में, वॉट इज द स्पेशल थिंग विच हैज बीन मेंशन अबाउट दैट पर्टिकुलर नाउन. सो वट काइंड ऑफ डिस्क्रिप्शन हैज बीन गिवन, क्या क्वालिटी है उसकी, दैट इज कॉल्ड द एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी. देन इज एडजेक्टिव ऑफ नंबर, इट टेल्स अस अबाउट कि कोई चीज कितनी है, हमें इसमें प्रॉपर एक काउंट मिल जाता है. Adjective of number is used only for the things which can be countable. जो चीजों को हम count कर सकते हैं उनके लिए we use adjective of number. Adjective of quantity we use with the things which are not countable. जो चीजें हम count नहीं कर सकते उनके साथ we use adjectives of quantity. Then is possessive adjective. It tells us कि चीज किसकी है. Okay, my bag, your bag, their house, right? So possessive adjectives tell us who is the owner of that thing. Demonstrative adjectives point out towards the things, and the examples are this, that, these, those, etc. Next we have is interrogative adjectives. Interrogative adjectives means those adjectives through which we ask some questions. जिनके through हम कुछ questions पूछ सकते हैं. They are called interrogative adjectives, right? Okay, so the one thing which is very important which you need to know is that except adjective of quality, quality ke ilawa jitne bhi hamare adjectives hote hain, all of them unke pehle kya aana chahiye, unke sath kya aana chahiye, जो भी हमारे ये एडजेक्टिव्स होते हैं उनके साथ क्या आएगा तभी वो एडजेक्टिव्स बनेंगे, क्या होना चाहिए, उनके साथ एक नाउन होना चाहिए, राइट? सो जब भी हम किसी एडजेक्टिव की बात करेंगे वो एडजेक्टिव बनेगा कब, जब उसके आगे एक नाउन होगा, राइट? जब उसके आगे एक नाउन होगा देन दे विल बिकम एन एडजेक्टिव. और ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी के साथ यूज, ये रूल यूज नहीं होता. ऑलराइट, सो नाउ वी हैव सम सेंटेंसेस हियर, यू नीड टू टेल मी द एडजेक्टिव एंड द काइंड ऑफ एडजेक्टिव आल्सो. सो फर्स्ट इज दिस बुक इज गुड. सना मैम, आपकी स्क्रीन पे जो हेडिंग्स हैं वो कट रही हैं, सेंटेंसेस कट रहे हैं. कटेंगी अभी, मैं कटेंगी बिकॉज आई हैव जस्ट ज़ूम्ड माय स्क्रीन सो दैट चिल्ड्रन कैन सी द सेंटेंसेस. सेंटेंसेस उनको विजिबल हो जाएंगे वन बाय वन, देन आई विल टेक द सेंटेंस, इट विल बी क्लियर टू देम. ओके, सो द फर्स्ट सेंटेंस इज दिस बुक इज गुड. सो व्हिच इज द एडजेक्टिव एंड टेल मी द टाइप ऑफ एडजेक्टिव आल्सो. व्हिच इज द एडजेक्टिव हियर एंड टेल मी द टाइप ऑफ एडजेक्टिव आल्सो क्विकली. This book is good. Okay, so good. It good is the adjective, and which is the type of the adjective here? Good is not a demonstrative adjective, Gunaman. ये हमें कोई quality बता रहा है. Okay, good is adjective of quality. Do we have any other adjective here in this sentence? This book, okay, this book, ये वाली book, because this के बाद क्या आया है, एक noun आया है, right? So this book, so which kind of adjective is this? This is a demonstrative adjective. This is a demonstrative adjective. Very good. Okay, next sentence. That boy is my brother. That boy, okay. So that is also a demonstrative adjective. Very good. And do we have any other adjective here? Any other adjective in this sentence? Okay, my. So what type of adjective is my? My kis tarah ka adjective hai? Possessive adjective. Very good. My brother. Because my ke saath noun aaya hai, brother. ID with Jasveer Singh beta. There is nothing called personal adjective here.
टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव्स में कुछ भी ऐसा नहीं कराया जिसमें आपको पर्सनल एडजेक्टिव के बारे में बताया गया हो, ऐसा कुछ नहीं होता. ऑलराइट, सो दैट इज द डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव एंड माय इज द पोजेसिव एडजेक्टिव. ओके, नाउ नंबर थ्री, ही एट द होल केक. ही एट द होल केक. नाउ टेल मी विच इज द एडजेक्टिव है. Whole. Whole means, what is the meaning of whole? W-H-O-L-E. Whole. What is the meaning of whole? Please write in the chat box. Full. Complete. Okay. He ate the whole cake. Okay. So this is adjective of quantity here. Whole will be adjective of quantity. Okay. Next is, Amritsar is a big city. Amritsar is a big city. So which is the adjective here? Big. Okay, big city. So what kind of adjective is it? Adjective of quality. Very good. Big is the adjective of quality here. Very nice. Number five, whose book is this? Whose book is this? Book is not the adjective, Aryan. Sorry, this is whose box is this? I'm so sorry. Whose box is this? Okay, whose is the adjective? Which kind of adjective it is? ID with Kulvinder Kaur, beta, which nahi hai? This is whose. Whose is the adjective and which kind of adjective is it? It is interrogative adjective. Kyunki hum iske through ek question pooch rahe hain. Okay, is sentence mein this bhi hai. This is also an adjective na? Yes, so Gundaman has written this is demonstrative adjective, right? So we believe that in this sentence we have two adjectives. Whose is interrogative adjective and this is this kaunsa adjective hai bete? Please write this kaunsa adjective hai. Whose is interrogative? I know that. Acha, this is a demonstrative adjective. Am I right? देखो सब लोग कंफ्यूज हो गए. एवरीबडी हैज गॉट कंफ्यूज क्योंकि मैम ने बोल दिया तो है ना. फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी दिस के बाद कौन सा नाउन है. डू वी हैव एनी नाउन आफ्टर दिस. मैम इज ट्राइंग टू कंफ्यूज यू एंड यू आर गेटिंग कंफ्यूज्ड. वेरी गुड. देर इज नो नाउन आफ्टर दिस. दिस के बाद कोई नाउन नहीं लिख रखा है. सो दिस इज नॉट एन एडजेक्टिव. ओके बेटे, दिस के बाद कोई भी नाउन नहीं है. व्हेन आई वाज आस्किंग कि बेटा बताओ दिस कौन सा एडजेक्टिव है, देन नोबडी सेड कि मैम दिस इज नॉट एन एडजेक्टिव. सब लोग चुप बैठे रहे एंड देन यू पीपल स्टार्टेड आंसरिंग दैट इट इज डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव. बट इट इज नॉट लाइक दैट. प्लीज यूज योर माइंड. देयर इज नो नाउन आफ्टर दिस. सो दिस इज नॉट एन एडजेक्टिव. वी हैव ओनली वन एडजेक्टिव इन दिस सेंटेंस एंड दैट इज हूज. ओके, नंबर सिक्स, He got 12 rupees. He got 12 rupees. Okay, so Pavni has answered 12 is the adjective of number. Very good. Number. Okay, and somebody is saying he is also a possessive adjective. So, beta, he ke baad kaun sa noun hai? Batao zara mujhe. There is no noun after he. He ke baad to ek verb hai. Got likha hai. He got. And got is a verb. There is no noun after he. So he is not possessive adjective. Number seven. It was a sunny day. It was a sunny day. So sunny is adjective of quality. Very good. Sunny is the adjective of quality. Okay. Now, next question is,
Fill the correct degrees of adjectives given in the brackets. Fill the correct degree of adjectives given in the brackets. So how many degrees of adjectives do we have? Ma'am, your screen is not visible. It is visible, beta. Please check again. It is visible. Yes. Please write down how many degrees of adjectives do we have? Kitni degrees hoti hai hamari adjectives ki? Please tell me. All right, so we have 3 degrees of adjectives. And which degrees are those? Please write their names quickly in the chat box. Write their names in the chat box quickly. Positive degree, comparative degree, and superlative degree. Okay, in the last session, I told you something about the. So the is used with which degree? The ko kis degree ke saath use kiya jata hai? Positive, superlative, or comparative? With which degree do we use the? With which degree do we use the? With positive, superlative, or comparative degree? Yes, so we use the with superlative degree. Give me an example. Kahan hum the use karenge? Write a superlative degree with the. Kunnaman, how come the sun? Okay, the biggest. गुणवन आपने बेटे द यूज किया है दैट इज विद सन दैट इज ओके बट आई हैव मेंशनड अबाउट यूजिंग इट विद एन एडजेक्टिव सो द बिगेस्ट वेरी गुड वेरी नाइस द टॉलेस्ट दैट्स गुड सो दिस इज हाउ वी यूज द विद द सुपरलेटिव डिग्रीज नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन सो यू हैव टू फिल द करेक्ट डिग्री ऑफ एडजेक्टिव्स राइट फर्स्ट वन इज दिस लैम्प इज डैश देन दैट This lamp is dash than that. This lamp is brighter than that. So you have been given the words which you need to use for the blanks. The words are in the brackets. Just use those words. This lamp is brighter than that. क्योंकि than लिखा है than तो हमें हमेशा use करते हैं with comparative degree. Okay, when the comparison is being done. Between two things, जब दो चीजों के बीच में comparison हो, then we have to use the comparative degree, okay? Because comparison here is being done between two lamps. दो lamps में comparison हो रहा है. That is why we have used brighter. Number two, this was the dash thing to have happened. This was the dash thing to have happened. So here you can see the लिखा है blank से पहले. This was the dash thing to have happened. That means which degree shall we use? Superlative degree, right? So which is the superlative degree? Worst. Yes, this was the worst thing to have happened. कि ये सबसे बुरी चीज हुई है जो हो सकती थी. Okay? सबसे बुरी. The worst. All right. कैसे पता चला कि सबसे बुरी हुई है क्योंकि the लिखा हुआ है and when we have the then we need to use the superlative degree of the adjective. Next, number 3. Reena is a dash player. Reena is a dash player. बेटा ये थोड़ा सा ट्रिकी सेंटेंस है इसमें यू नीड टू सी कि कंपैरिजन तो कोई किया ही नहीं गया है क्या रीना का कंपैरिजन किसी के साथ किया गया है राइट येस और नो इन द चैट बॉक्स रीना इज अ डैश प्लेयर क्या यहाँ पे किसी और प्लेयर की बात की गई है परफेक्टली राइट आंसर वी हैव नॉट कंपेयर्ड रीना विद एनीबॉडी इन दिस सेंटेंस किसी के साथ कंपैरिजन नहीं किया हमने सिर्फ और सिर्फ रीना के बारे में बताया है वी हैव मेंशनड ओनली अबाउट रीना कि वो अच्छा खेलती है वो अच्छी प्लेयर है सो रीना इज अ गुड प्लेयर
okay so we have to use the first degree of adjective jab comparison nahi kiya jata kisi ke bhi sath hum sirf ek insaan ke bare mein kuch bata rahe hain uski quality bata rahe hain then we have to use the positive degree ki hum usko kisi ke sath compare nahi kar rahe hain hum sirf uske bare mein bata rahe hain okay so Reena is a good player so just assume ki aapko comparison ab karna hai I tell you to use the comparative degree of good in this sentence to kaise sentence kaise change ho jayega write in the chat box if I tell you that Peta please convert this sentence by using comparative degree so how will you change the sentence wo kya sentence hoga jisme aap better likh sakte ho obviously you cannot write better in this sentence Reena is a better player you cannot write that na because you need somebody else also with Reena jiske sath tum compare kar sake so how will the sentence change tell me that give an example using this sentence only Reena is a better player than Seema very good good Naman. Very good she is better than her better than other players okay राइट सो रीना इज बेटर प्लेयर देन हर और अगर हम सबके साथ कंपैरिजन करेंगे तो फिर हम द बेस्ट यूज करेंगे ओके वेरी गुड ग्रेट आंसर्स फ्रॉम योर साइड इम्प्रेस्ड ओके सो नेक्स्ट इज नंबर फोर चेन्नई इज डैश देन मुंबई चेन्नई इज डैश देन मुंबई अब हम चेन्नई और मुंबई में कंपेयर करें दैट मींस वी हैव टू यूज द सेकंड डिग्री ऑफ द वर्ब ऑफ द एडजेक्टिव सो इट विल टर्न आउट टू बी हॉटर एच ओ डबल टी ई आर चेन्नई इज हॉटर देन मुंबई वेरी गुड नंबर फाइव एन एयरप्लेन फ्लाइज डैश देन बर्ड्स एन एयरप्लेन फ्लाइज डैश देन बर्ड्स ओके एयरप्लेन जो होता है वो बर्ड से ज्यादा स्पीड से फ्लाई करता है फास्टर तो हमने एरोप्लेन को कंपेयर किया है विद द बर्ड्स दैट इज व्हाई फास्टर देन द बर्ड्स वेरी गुड परफेक्ट आंसर्स फ्रॉम योर साइड ग्रेट नाउ पार्ट सी पिक आउट द नाउन एंड टेल द काइंड अब आपको नाउन बताना है और उसकी काइंड बतानी है Pick out the noun and tell the kind. Noun batao, uski kind batao. Birds live in the nest. First sentence. Birds live in the nest. Okay, nest. Which kind of noun is nest? Nest is a common noun. Okay. Very good. So Kulvinder Kaur ki ID se birds. Birds also is a noun. Birds is a common noun. Very good. Number two. He bought a packet of chips. Second sentence. He bought a packet of chips. Tell me the noun and its kind. Okay. So the first sentence is over now. Please jump up to second sentence. He bought a packet of chips. Okay, chips is a common noun. Very good, Gurnaman. And any other noun? Do we have any other noun? Yes, chips is a common noun. Packet. Riddle says packet. So, which kind of noun is it? Packet. Packet is not a common noun. Packet is a collective noun. Packet एक collection को कहा जाता है. Packet हमेशा ज़्यादा चीज़ों से बनता है. Okay, so packet is a collective noun. जब आप चिप्स का पैकेट लेते हो तो इस पैकेट के अंदर बहुत सारे चिप्स होते हैं ना राइट सो अ पैकेट इज अ कलेक्शन ऑफ चिप्स हियर सो पैकेट इज गोइंग टू बी अ कलेक्टिव नाउन नंबर थ्री माय ब्रदर इज अ डॉक्टर फाइंड आउट द नाउन ओके आई गॉट द आंसर फ्रॉम सौरेश डॉक्टर एंड ब्रदर एंड बोथ ऑफ देम आर कॉमन नाउन्स वेरी गुड सौरेश ब्रदर एंड डांस एंड डॉक्टर बोथ आर Common nouns. Very nice. Next, I have a pair of shoes. Number four. I have a pair of shoes. I
I have a pair of shoes. So, shoes is a common noun. Very good. And pair is a collective noun. क्योंकि pair जो होता है वो collection होता है. दो जूतों के साथ, two shoes के साथ एक pair बनता है. All right? Very good. So, pair is a collective noun. Number five. The Tribune is a famous newspaper. Tribune, okay. Tribune is a proper noun. Very good, Pavni. Tribune is a proper noun. Kyunki Tribune kisi newspaper ka ek special name hai. And it has been written using the capital letter. Aapko usse bhi idea ho jana chahiye that we always write the special nouns using capital letter. We start the special nouns with capital letter. So Tribune is the proper noun. And do we have any other noun here? Yes, newspaper is also a noun. And which kind of noun is it? Newspaper, common noun, hai. Okay. So the Tribune is a proper noun and newspaper is the common noun. Okay. Now, next question is, suppose you are Aditya living at 423 Nehru Colony, Jalandhar. This is the address of the child. Write a letter to your aunt. Aapne apni aunt ko ek letter likhni hai, thanking her for the beautiful present sent by her on your birthday. Your aunt has sent you a beautiful birthday present. So you have to thank your aunt by writing a letter for her. Okay, so we have already discussed this letter in the class. And you have to write the letter in your notebook. Okay. So I just want to repeat a few things about the letter. वैसे तो आपको letter आती ही है, almost same ही letter होगी ये. But I want to remind you of couple of things. That is, whenever you write a letter, first of all, take care of the margins. Okay. बहुत सारे बच्चे जो हैं वो margins के अंदर लिख देते हैं. Right? हमें margins के अंदर left side पे नहीं लिखना. जो लिखना है margin के बाहर बाहर लिखना है हमने. Okay? Do not write anything inside the margin. Margin ki space ko khali rakho. Jab aap letter likhoge. Mam, your voice is not clear. It is clear, beta. Please check your internet connection. Okay. Next thing is, humne hamesha jabhi bhi kisi ka name likhna hai, capital letter se start karna hai. Jabhi bhi hum address likh rahe hain, we have to start the first word of the word in capital letter. Jabhi bhi aap address likh rahe ho, like in this letter, address kya hai? 423 Nehru Colony, Jalandhar. Right? So Nehru Colony, ab check karo. The N of Nehru is capital. The C of Colony is also capital. The J of Jalandhar is also capital. So always write the name of this city, the name of the colony or the locality with starting with the capital letter. Aur jahan jahan par address mein bete comma diya hua hai. Ab dekho 423 ke baad ek comma diya hua hai. Aapne wo comma miss nahi karna hai. Okay? And specially about the date, I want to say, date jabhi bhi aap likho, whenever you are writing the date, please take care, aap date ka format galat nahi likho. The format of the date has to be correct. Alright? Date ka format aapko kya karvaya hua hai? Now today the date is 12th October. Theek hai? 12th October hai aaj. Toh aap kaise likhoge usko? 1-2-12 OCT comma 2020. Okay, बीच में कॉमा जरूर डालना है. अपने मंथ के बाद एक कॉमा जरूर डालना है, तभी वो करेक्ट होगा. अदरवाइज इट विल टर्न आउट टू बी रॉन्ग, वो फिर रॉन्ग हो जाएगा. ऑल राइट, प्लीज टेक केयर ऑफ दिस थिंग दैट आपने जब भी एड्रेस लिखना है या डेट लिखनी है, इन चीजों का आपने ध्यान रखना है. फाइन. And the next thing is that जब आप लिख रहे हो last में जब आप mention कर रहे हो yours lovingly आप जब लिख रहे हो, आप yours में apostrophe s लगा देते हो, comma के बाद s लगाते हो, which is not required. Okay, yours continuity में रहेगा. yours आपने वैसे ही लिखना है and then you have to write the नेम. लेटर में जो नेम दिया होगा आपने वही नेम यूज करना है, अपने मन से कोई भी नेम नहीं लिखना. ओके, सो रिवाइज द लेटर फर्स्ट. आई हैव चेक्ड द लेटर्स जस्ट कपल ऑफ डेज बैक, अभी 3-4 दिन पहले लेटर्स चेक करी हैं. आई हैव गिवन, आई हैव मार्क्ड ऑल द मिस्टेक्स व्हिच यू हैव कमिटेड इन द लेटर. सो प्लीज टेक केयर ऑफ ऑल दोस थिंग्स. दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड फॉर टुडे. एंड आफ्टर द सेशन आई एम गोइंग टू शेयर वन लिंक फॉर द गूगल फॉर्म. व्हेन योर सेशन गेट्स ओवर,
आपकी सेकेंड क्लास में जब ओवर हो जाएगी, आफ्टर दैट यू हैव टू सॉल्व दैट गूगल फॉर्म. ऑल राइट, प्लीज टेक केयर ऑफ योर सेल्व्स एंड डू योर एग्जाम्स वेल. बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम माई साइड फॉर योर एग्जाम्स. थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम. थैंक यू मैम. Good morning, Sanya, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, everyone. Good morning, Rupinda, ma'am. Good morning, Monica, ma'am. Just give me 1 second to join from my phone as well. It's okay, ma'am. Aunty Betty. So, who has checked the work since morning? Can I check it at work? Let me know. Show your thumbs up. Okay. So, bete, as we have already discussed that today is the last day, hai na? Today is the last day of your PT1 class, PT2 class, last day, hai na? Yes. So, Monica ma'am, am I audible? Yes ma'am, yes, you are clearly audible. Everything is going very well. Thank you. Okay, thank you ma'am. Haan ji bete. So, tusi sab ne apni revision jada Google form ma'am ne aaj send kita hai. I hope sab ne attempt kita hoega. Waise mere ko responses bahut cut aaye hai so far hale tak. Main lag raha hai sab ne hale attempt nahi kita. Make sure ki tusi unu attempt zarur karo. आज मैम ने कोई भी वर्कशीट क्यों नहीं सेंड की बेटे, सिर्फ गूगल फॉर्म सेंड किया है, क्योंकि आज साड़ा सारा टॉपिक जड़ा भी PT1 PT2 दा सारी चीजा असी कवर कर चुके हैं ऑलरेडी. ठीक है, यस, सिलेबस साड़ा सारा कवर हो चुका है. सिर्फ एक लास्ट चीज जड़ी डिस्कस करने वाली रही है, वो मैम ने लास्ट ले रखी हुई सी, क्योंकि असी वो PT2 दे विच लास्ट टॉपिक ही किया है, वो है साड़ा लेख. यस, ठीक है. सो एक बार असि पहले लेख नू डिस्कस कर लिए बेटे, उस तो बाद अगर किसी नू कोई भी डाउट होएगा देन आई विल टेक योर डाउट्स. ठीक है, चाइल्ड विद आईडी शीना बंसल, बेटा सिट इन फ्रंट ऑफ द कैमरा प्लीज. शीना बंसल सिट इन फ्रंट ऑफ कैमरा. ओके, I hope my screen is visible, ma'am. Okay, no problem. अगर किसी ने लिंक फिल नहीं किया है, that's not a problem, बेटे. तुसी सिर्फ इस बार ध्यान स्क्रीन ते देना है, ठीक है? So, सब तो पहला जेड़ा लेख है वो है मेरा स्कूल. ठीक है, दो लेख असी कर चुके हैं, मेरा स्कूल ते मेरा देश. ठीक है, ज्यादा नहीं डिटेल्स डिस्कस करांगी बेटे, क्योंकि अगेन इहदे विच ओही चीजां जिहड़ियां मैम ने तुहानू भेजियां तुसीं ओही याद करनी है. तुसीं अपने वल्लों ऐड कर सकदे आ अगर तुसीं कुछ ऐड करना चाहुंदे आ, बट मैं तुहानू नाल नाल इह वी चीज कही सी कि तुसीं इह जरूर चैक करना कि जो तुसीं ऐड कर रहे हो सही ऐड कर रहे हो. अच्छा चलो पहले एक बारी स्टार्ट करिए. सो बेटे जिदा मैं पहला थानू दस्या कि जदों तुसी मेरा स्कूल लिखना है, जिदा हुन थानू कोई अपने बारे पुछता है कि इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, ठीक है, अपने आप नू इंट्रोड्यूस करो, उस टाइम तुसी अपने आप नू इंट्रोड्यूस करदे सब तो पहले अपना नाम दसना हुंदा है ना. माई नेम इज दिस, आई एम दिस ईयर्स ओल्ड, माई पेरेंट्स, है ना. सो ये सारिया चीजा तुसी दसदे आ. सेम इसे तरह जदों तुसी मेरा स्कूल बारे दसना है, सो सब तो पहले तुसी दसना है कि मेरे स्कूल दा नाम स्वामी संत दास पब्लिक स्कूल है. बेटे अगेन मैं थोनू हर बारी रिक्वेस्ट यही कीती है कि प्लीज जदों भी लेख लिखना है
जदों मैम थोड़े नाल डिस्कस कर रहे हैं, तुसी बेटे सिर्फ सुनना नहीं है, स्क्रीन दे उपर देखना भी है। स्क्रीन ते देखना मतलब कि तुसी ओदे स्पेलिंग भी चेक करने है, ठीक है। फिर स्कूल दे नाम तो बाद तुसी दसना है कि ए अर्बन अस्टेट फगवाड़ा विच है, ठीक है। इसकी इमारत बड़ी वड्डी ते सुंदर है। हुण मैं तुहानू की दस्या सी, पहले स्कूल दा नाम दस दिता, फिर तुसी दस रहे हो कि किथे है, फिर नाल तुसी ये दसना कि इहदी बिल्डिंग किन्नी वड्डी है, लुक ओहदी किदां दी है, ठीक है। उस तो बाद सब तो इंपॉर्टेंट जिहड़ी चीज है वह है कि साडे स्कूल दे प्रिंसिपल दा नाम श्रीमती अंजू मेहता है। बेटे प्लीज स्पेलिंग दा तुसी बहुत ध्यान रखना है। मेरे स्कूल विच 60 अध्यापक हन, तुसी ज्यादा घट जिस तरह मर्जी लिख सकते हो। मैं 60 इत्थे 60 लिखा होया, 60 क्यों लिखा होया, क्योंकि एक तो असी 60 दे स्पेलिंग असी नहीं किते हुए हाले तक, ठीक है। गिनती दे विच तुसी लिख सकते हैं, ठीक है। सस्से दे उपर अद्धक ठठा 60 आना है, पर बेटे मैं थानू ए मैं नहीं कहांगी कि तुसी लिखो ही लिखो, ठीक है, क्योंकि मैं थोनू स्पेलिंग नहीं करवाए। तुसी इद्दां ही गिनती विच भी लिख सकते हो, ठीक है। स्पेलिंग गलत नहीं करने, हाँ अगर थोड़े पेरेंट्स थोनू ओदे सही स्पेलिंग लिख के दे सकते हैं तुसी लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम। फिर हुण असी अगे दस रहे हां अध्यापकां तों बाद, हुण असी हुणे दस्या कि साडे स्कूल विच 60 अध्यापक हन, हुण असी ये दस रहे हां कि सारे अध्यापक जिहड़े आ ओह मेहनती ते सूझवान हन। सूझवान की हुंदा है, समझदार, उन्हां नूं अपने सब्जेक्ट दी नॉलेज है, ठीक है। नेक्स्ट असी दस रहे हां कि इस विच 40 कमरे हन। हुणे भी तुसी वध घट लिख सकदे आ, अगेन जे तुसी शब्दां दे विच गिनती लिखना चाहते हैं, अंकां दे विच जिदा मैं लिखी हुई है इदा नहीं लिखना चाहते, प्लीज मेक श्योर के थोड़े पेरेंट्स कोई ना कोई थोनू स्पेलिंग जिहड़े आ ओह लिख के देन, फिर ही तुसी लिखना। हुण असी क्योंकि कमरियां बारे दस्या कि साडे स्कूल विच 40 कमरे आ, सो असी कमरियां बारे ही एक होर लाइन दस रहे हां कि साडे स्कूल विच जिहड़े 40 कमरे हन, सारे कमरे खुले ते हवादार हन। बेटे ओके इन्नी बारी नहीं सेंड करना माजुरी ब्रदर्स दी आईडी तो, बेटे प्लीज सिर्फ सुनना है तुसी, ठीक है। सो अखीर दे विच तुसी दस रहे हो कि मेरे स्कूल दे विच दो खेड दे मैदान भी हन, खेड दे मैदान प्लेग्राउंड्स, ठीक है, ते एक लाइब्रेरी भी है, ठीक है। बेटे लाइब्रेरी दे स्पेलिंग नू प्लीज जरा ध्यान नाल चेक कर लेना, बब्बे दे पैर च रारा है ते बब्बे नू ही लाम भी है, एदे विच कईयां ने गलती कीती हुई सी, ठीक है। लास्ट लाइन है, मैनू अपने स्कूल ते बहुत माण है, आई एम प्राउड ऑफ माई स्कूल। हुण अगेन इहदे विच तुसी किन्नियां चीजां ऐड कर सकते हैं, जिदा आपां पहला डिस्कस कीतिया सी कि मेरे स्कूल दे विच कंप्यूटर रूम भी है, मेरे स्कूल दे विच एक्टिविटी रूम भी है, पर उहनू बचे असी एक्टिविटी ही रूम लिखांगे कि कंप्यूटर रूम नू भी कंप्यूटर रूम ही लिखांगे, ठीक है, ओके। सो नाल ही तुसी लिख सकते हो कि साडे रूम दे विच एक एवी रूम, एवी रूम की हुंदा है, निशा जी दी आईडी तो, बच्चे प्लीज म्यूट करो, आवाज डिस्टरबेंस क्रिएट कर रही है, ठीक है। एवी रूम की हुंदा है जिथे तुसी वीडियोस थानू दिखांदे ना, सोशल साइंस लैब जिहड़ी याद है ना, बट आपां नू सोशल साइंस लैब नहीं लिखांगे, आपां नू लिखांगे कि साडे स्कूल विच एक एवी रूम भी है, साडे स्कूल विच एक आर्ट रूम भी है, ठीक है। बच्चे ये सारियां चीजां तुसी लिख जरूर सकते हैं, बट हाले तक मेरे को किसी बच्चे ने मैनू लिख के नहीं सेंड किया कि मैम आ चीजा लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, इसलिए हुण इस टाइम ते क्योंकि थोड़े एग्जाम थोड़ा टाइम रह गया है, सो ये बैटर रहेगा कि तुसी जिहड़ा मैम ने थानू सेंड किया होया ना प्लीज ओही याद करो, ठीक है, ओके। नेक्स्ट इज मेरा देश। सो मेरे देश का नाम अगेन तुसी सब तो पहला भारत, नाम जरूर दसना है कि भारत है। हुण असी बेटे सब तो जरूरी चीजां जिहड़ियां मैं थानू उदो भी दस्या सी कि जदों असी मेरा देश लिख रहे हां असी ए सोच के लिख रहे हां कि किसी एदां दे परसन नहीं रीड करना जिन्हों साडे देश देश बारे कुछ भी नहीं पता, ठीक है। सो असी जिहड़ा कोई थर्ड परसन जिहड़ा बाहरों आया कितों या जिन्हों साडे देश बारे नहीं पता उन्हों अपने देश बारे दस रहे हां, सो सब तो पहला आपां नाम दसांगे, ठीक है। और मैं अगे भी दस्या सी कि किसे भी देश की जिहड़ी सब तो पहली पहचान हुंदी है वह उस देश का फ्लैग हुंदा है,
ठीक है, तुसी किते भी फ्लैग देख के, सपोज मैं कोई सपोज मैं नॉर्मली कपड़े पाए हुए है बट मैं अपने इत्थे एक ट्राई कलर लगा लवां, तिरंगा जिहड़ा साडा है, सो मैनूं दूरों देख के ही कोई भी पहचान सकता है कि ये परसन जिहड़ा है वो इंडिया तो है। ठीक है, बिल्डिंग्स वगैरह है किसी जिहड़े साडे एरोप्लेन्स वगैरह बाहर कंट्रीज दे विच जांदे है उन्हां दे उपर भी इंडिया का फ्लैग लगा हुंदा है, ਉਥੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਏਰੋਪਲੇਨਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਤਿਰੰਗਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਟ੍ਰਾਈ ਕਲਰ ਹੈ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸਦਾ ਕੌਮੀ ਝੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤਿਰੰਗਾ ਹੈ। ਅਗੇਨ ਨੈਕਸਟ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਹਾਈ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ, ਦ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ। ਸੋ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਰਾਮ ਨਾਥ ਕੋਵਿੰਦ ਹੈ। ਬੇਟੇ ਗੋਵਿੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਗੋਵਿੰਦ ਦੇਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਰੈਕਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕੋਵਿੰਦ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਦਮੋਦਰ ਦਾਸ ਮੋਦੀ ਹੈ। ਨਰਿੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੇਟੇ, ਨਰਿੰਦਰ ਹੀ ਹੈ ਉਹ, ਰਾਰੇ ਨੂੰ ਲਾਮ ਹੀ ਪਾਉਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਭਾਰਤ ਦੀ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੋਰ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੰਛੀ, ਮਤਲਬ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੰਛੀ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਜਾਨਵਰ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਦਰਖਤ, ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਫਿਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ 28 ਰਾਜ ਤੇ 8 ਕੇਂਦਰੀ ਸ਼ਾਸਿਤ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਹਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਸਭ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਬੇਟੇ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਇੰਨਾ ਵਿਸ਼ਾਲ, ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਲੜਦੇ ਝਗੜਦੇ। ਭਾਰਤ ਇੱਕ ਲੋਕਤੰਤਰੀ ਦੇਸ਼ ਹੈ। ਲੋਕਤੰਤਰੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਚੁਣੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਆ ਕੇ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕਤੰਤਰ। ਲੋਕਤੰਤਰ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਜਨਤਾ ਨੂੰ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹਾਲੇ ਛੋਟੇ ਆ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕੋਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਏਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਦੀ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਾਂ ਬੋਲ ਸਕੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਸਕੇ। ਸੋ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਧਰਮਾਂ ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਇਸ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤਿਉਹਾਰ ਵੀ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਦੇਸ਼ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਤੇ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦੇਸ਼ ਦਿਨ ਔਰ ਰਾਤ ਦੁੱਗਣੀ ਚੌਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦਾ ਰਹੇ। ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਕਹਾਵਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੇਟੇ ਕਿ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤਰੱਕੀ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੀ, ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੀ ਰੁਕੇ ਨਾ। ਓਕੇ, ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸਟਾਪ। ਓਕੇ, ਹਾਂਜੀ ਬੇਟੇ, ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਫਿਰ ਸੁਣੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੇਖ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਰਜ਼ੀਆਂ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਭੇਜ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਬੇਟੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਸਭ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਮ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦਾ ਹੀ ਓਵਰਵਿਊ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਓਕੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅਟੈਂਟਿਵਲੀ ਸੁਣਨਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਡਾਊਟ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ PT3 ਦੇ ਵਿੱਚ, PT1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਟੇ 3 ਚੈਪਟਰ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਭਾਰਤ ਸੱਚੇ ਦੋਸਤ ਤੇ ਡਿੱਠੇ ਸਫਾਓ। ਠੀਕ ਹੈ, 3 ਚੈਪਟਰ ਸਾਡੇ PT2 ਚ ਸੀ, ਸਾਫ਼ ਸਫਾਈ, ਫੈਲੇ ਵਿਦਿਆ ਚਾਨਣ ਹੋਏ ਤੇ ਰੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਕਰੋ ਪਿਆਰ। ਕਲੀਅਰ? ਯੈਸ, ਨੋ, ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ? ਹਾਂ ਨਾ ਦਾ ਬਿੱਠੇ ਰਿਸਪੋਂਸ ਦਿਓ ਐਟਲੀਸਟ ਚੈਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ। ਯੈਸ, ਓਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ,
बीमारी की छुट्टी लिए अर्जी तो जरूरी काम की छुट्टी लिए अर्जी जी असी कर चुके हैं थोड़े दिन पहले ही रिवाइज करवाई है मैम ने। दो लेख मेरा स्कूल मेरा देश पीटी टू च कर चुके हैं जेडे मैं हुने थोड़े नाल डिस्कस किए। इस तो इलावा ग्रामर टॉपिक जेडे असी किए हैं लिंग बदलो वचन बदलो गिनती हफ्ते के दिनों के नाम ते विरोधी शब्द राइट। Yes. सिकंदर वालू प्लीज सिट प्रॉपरली चाइल्ड दैट इज सिकंदर वालू सिट प्रॉपरली बच्चे ओके सो बेटे सारियां चीजां जिहड़ियां असीं कीतियां इन्हां दे विच किते भी किसे नूं भी कोई भी डाउट है नो ओके ओके ठीक वेरी गुड किसे नो कोई डाउट नहीं है दैट्स गुड। बेटे मैं आज कुछ और नहीं करवा रही क्योंकि सिर्फ पीटी मतलब ये लास्ट क्लास है पीटी टू की। हाँ जी हाँ जी बेटे हु इज दिस नाम बोलो बच्चे अपना। मैम एक लेख में से नाम बोलो बेटे पहले अपना मीनिंग क्या हो नाम बोलो बच्चे अपना पहले। मैम नीति नीति हाँ जी बोलो दोबारा। मैम जो अपने लेख में चौगुनी वर्ड करवाया मेरे देश लेख में उसका मतलब क्या है? चौगुनी मतलब चार गुनी दुगुनी मतलब दो गुना ठीक है कि जिन्नी तरक्की कोई कर रहा है मेरा देश उस तो दो गुनी ते चौगुनी तरक्की करे चार गुना ठीक है। अगर किसी नूं सपोज चार गुना का मतलब की हुंदा है कि अगर किसी नूं एक चीज मिल रही है ठीक है तो मैनू चार चीजा मिलनिया चाहिए उस तो ज्यादा मिलनिया चाहिए चार गुना ठीक है ओके ओके मैम किसी नूं कोई डाउट नहीं है। हाँ जी बेटे हु इज दिस नाम बोलो बेटे अपना। हाँ जी पावनी बोलो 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 बिल्कुल आ सकती है बेटे काव सत्रा बिल्कुल आ सकती है क्योंकि इसे लिए तो थानू क्या है कि तुसी लर्न करनी है। अच्छा एक चीज सिंस हुन पावनी ने पूछा है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जड़ी है मैं बहुत बारी बेटे ये चीज एक्सप्लेन कर चुकी हूं तुसी काव सत्रा का मतलब पता है ना कविता दी लाइना ठीक है सेंटेंस का मतलब पता है की है जिदा पंजाबी च तुसी इंग्लिश तुसी करदे आ सब्जेक्ट होवे प्रेडिकेट होवे फुल स्टॉप होना चाहिए पंजाबी दे विच भी सेंटेंस ओ हुंदा है जेड़ा एक प्रॉपर लाइन दे विच होवे अखीर दे उत्ते डंडी होवे कोई काम करन वाला होवे ते कोई काम कीता गया होवे है ना। बेटे मैं सेंटेंस दी थानू डिटेल नहीं समझा सकती हाले क्योंकि तुसी बहुत छोटे हो फोर्थ फिफ्थ च जाके तुसी समझोगे बट जदों थानू मेक सेंटेंसेस किया जांदा ना वाक बनाओ बेटे उदों तुसी वाक ही बनाने हुंदे आ काव सत्रा नहीं लिख सकते। जिस तरह सपोज थोड़ा उहदे विच आंदा है कि रुखां वाली पोएम दे विच जिस तरह कई सारे बच्चों ने यह गलतियां कीतियां है कि वर्ड है न्यारा जिदा हुण तुहानूं मैं कहां कि न्यारा शब्द का वाक बनाओ बच्चे की लिखते हैं साडा भारत न्यारा है सारे जग साडा भारत प्यारा है सारे जग तो न्यारा है ए वाक नहीं है बेटे ए काव सत्रा। हाँ तुसी ए लिख सकते हो कि साडा भारत सारे दुनिया तो न्यारा है लाइन सेम ही है ठीक है बट थोड़ा जिहा उहनूं लिखण दा जिहड़ा फॉर्मेट है वह अलग हो जाता है ओके एक्सक्यूज मी मैम। हाँ जी बेटे हु इज दिस। हाँ जी पावनी मैंने टांग का सेंटेंस लिखा था ठीक टांग नाल बोल तो आपने गलत कर दिया था ये सही है ठीक मैं गलत नहीं किया होएगा बेटे टांग दा देखो मैं थोनू ए भी किन्नी बारी कह चुकी पीटी वन दे विच मैं थोड़े इस तरह दे सेंटेंस जिहड़े सी ओ ठीक कीते सी ठीक है ठीक ढंग ना बोल पर मैं हर क्लास दे विच रिकॉर्डिंग चेक करो बेटे तुसी एक बारी मैं हर क्लास च अनाउंस किया है कि तुसी थर्ड क्लास च हो हुण बेटे पीटी टू ऑलमोस्ट खत्म हो गया तुसी लिखना ढंग दा वर्ड ठीक ढंग नाल बोल
बन गया सेंटेंस बट वो प्रॉपर नहीं ना बन रहा। तुसी लिखो कि मैं हर काम ठीक ढंग नाल करदा हाँ। ओके मैम जांच का क्या होएगा सेंटेंस? जांच बेटे, तुसी इहदा मतलब हाले तक नहीं कीता पावनी, तुसी उदो भी नहीं सी कीता। मैं थोनू क्या सीगा एक बारी बुक नू ओपन करना, मैम मुझे समझ नहीं आया था। तुसी इहदा मतलब बुक नहीं खोल के देखी है ना, क्योंकि थोड़े बुक दे विच ही चैप्टर साफ सफाई दे विच ही उदे विच है ये वर्ड जिनू तुसी वर्त सकते हैं कि डॉक्टर ने अमन दे दंदा दी जांच की थी है ना। पर उदे लिए थोनू चैप्टर बेटे चैप्टर्स दी रीडिंग जड़ी है वो बहुत जरूरी है ठीक है। वाक बनाने लिए भी, प्रश्न उत्तर याद करने लिए भी, इसीलिए मैं थोनू पोएम भी क्या सी ठीक है। रुख सानू खुश रहन दी जांच सिखाते हैं, ये थोड़े प्रश्न का उत्तर भी है और ये वाक भी बन जाना सी है ना। एक तुसी वाक बनाओ का ध्यान रखना है, दूसरा तुसी ध्यान रखना है कि जदों तुसी लिखना है प्लीज एक तो नीट हैंड राइटिंग च लिखना है, लूज शीट से लिखना है, कॉपी चो ही चाहे निकाल के लिख लो, लूज शीट अलग करके लिखना ठीक है। हाँ जी यस बेटे, एग्जाम इसमें सिर्फ एक ही एप्लीकेशन आएगी या दोनों आ सकती हैं? बेटे दोनों विचों कोई एक आएगी ना, दोनों नहीं ना आ सकियां है ना, दोनों विचों कोई एक आएगी, दोनों नहीं आ सकियां ठीक है। ओके मैम। बट ओदे लिए भी क्योंकि थानू नहीं पता कि केड़ी आएगी, रिवाइज तो दोनों ही करनिया पैन गया है ना। यस मैम। हाँ जी, होर किसी नु कोई डाउट बेटे, आई एम टेकिंग योर डाउट्स ओनली ठीक है, क्योंकि मैं मैम अपने वालों। अच्छा एक चीज दसना जरा, जेडी अपने सिलेबस च स्टोरी सी किने किने दोबारा चेक की इस बारी? ओरल पेपर नहीं हो रहा बट मैम ने थोनू, कैन यू राइट दिस नेम चैट बॉक्स विच लिखो जरा जल्दी जल्दी स्टोरी का नाम। साड़ी स्टोरी सी इस चलाक लूमड़ी है ना, जिदे विच लूमड़ी नू बहुत भुख लगी हुई सी और खाने दी तलाश विच इधर उधर घूम रही सी, पर उन्हों किते भी खान नू कुछ ना मिलया। पर अखीर ते की देखती है कि एक दरखत दी टहनी दे उपर, ब्रांच दे उपर कां बैठा होया जिदे मुंह दे विच एक पनीर दा टुकड़ा है ना। सो ओ की करदी कां दे कोल जाके कहंदी है कि कां वीर तू तां बहुत सोहना गांदा है ठीक है, ते मैं चाहुंदी हां कि तू मैनू एक सोहना जिहा गाना गा के सुना है ना। सो जिद्दां ही कां ओहदियां गल्लां विच आ के गाना शुरू करदा है, मुंह खोलदा है, ओहदे मुंह विचों पनीर दा टुकड़ा थल्ले डिग जांदा है और लूमड़ी चुक के चली जांदी है और ओहनू जांदे होए की कहंदी है कि अज तेरा बहुत हो गया तेरा गाना, हुण मैं फिर किसे दिन सुनांगी। और सिख्या सानू इस कहानी तो की मिलती है कि सानू झूठी खुशामद तो बच के रहना चाहिए है ना। ओके एक्सक्यूज मी मैम, यस बेटे, हमें एग्जाम में अकेला गूगल फॉर्म ही आएगा या फिर पीडीएफ भी आएगा? बेटे टर्न योर कैमरा ऑन। मोनिका मैम यू कैन स्टॉप रिकॉर्डिंग बिकॉज आई विल बी टेकिंग डाउट्स ओनली। ओके मैम। ओके हाँ जी बेटे, हु वाज दिस, टर्न योर कैमरा ऑन। हु वाज इट, मैम मनवीर? जी, मैम जी,